आज तो गोवर्धन पूजा है, राउत तो बना ही नहीं मैं। जल्दी से कपड़ा पहनता हूँ। घुंघरू। टोपी। दूध की घुट्टी मार लेता हूँ। जय गोवर्धन, जय कृष्ण कन्हैया लाल की जय। दिवाली है, दबा के फटाके फोड़ो और मिठाई खाओ रे। और घबराओ मत, सब्सक्राइब बटन को जोर से दबाओ रे।